अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे फार्मर। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। सिकंदर गोट फार्म की तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, गोट फार्मिंग के हवाले से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। जितने भी लोग गोट फार्मिंग में दिलचस्पी रखते हैं उनके लिए चंद एक ज़रूरी हिदायत हैं। सबसे पहली बात यह है कि अगर आप लोग गोट फार्मिंग करना चाहते हैं तो गोट फार्मिंग के लिए आप लोगों के पास टाइम होना चाहिए और अच्छी चॉइस होनी चाहिए। बाकी गोट फार्मिंग इतनी आसान भी नहीं है। आप लोग जितना भी दिलचस्पी के साथ इस काम में, इस बिज़नेस में दिलजोई के साथ काम करेंगे तभी आपको हकीकी मानों में इससे नफ़ा हासिल होगा। दूसरी बात यह है कि आप लोगों की चॉइस अच्छी होनी चाहिए। जितनी अच्छी चीज़ आप लोग ख़रीदेंगे उससे उतना ही अच्छा प्रॉफिट आप लोगों को मिलेगा। मिसाल के तौर पर मैं अब आप लोगों को बताता चलूँ कि एक शख्स को गोट फार्मिंग का बहुत ज़्यादा शौक़ है और वो बकरियों का फार्म बनाना चाहता है। इसमें दो किस्म के लोग होते हैं, एक गरीब तबके के लोग होते हैं और एक अमीर तबके के लोग होते हैं। जो गरीब तबके के लोग होते हैं वो एक दो चार बकरियां ख़रीद सकते हैं। आजकल बकरियों के हवाले से आप लोगों को ये भी मालूमात हैं कि बकरी बहुत ज़्यादा महंगी है। कम से कम एक नॉर्मल कीमत की बकरी जो है वो 50,000 से ऊपर की मिलती है। और जो अच्छी, जिस तरह लैलपुरी है, राजनपुरी है, मोहम्मदपुरी है, फाजलपुरी है, जिनकी बहुत ज़्यादा मार्केट है, वो कम अज़ कम अच्छी बकरी 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख रुपए तक मिलती है, जिसके फ़वाइद भी बहुत ज़्यादा होते हैं। और एक आम बंदा जो आम छोटी सी देसी बकरी ख़रीदता है उसकी कीमत 40 से 50,000 तक उसको मिलती है। मगर मैं आप लोगों को यही मशवरा दूंगा, अगर आप लोग फार्मिंग करना चाहते हैं, गोट फार्मिंग में दिलचस्पी रखते हैं तो आप अच्छी नस्ल की बकरियां ख़रीदें। बेशक आप आज से ही काम शुरू कर रहे हैं, आपको चाहिए कि सबसे पहले आप लोग एक बकरी से क्यों ना कारोबार शुरू करें, मगर वो होनी अच्छी नस्ल की चाहिए। देखें, जिस तरह मैंने आपको वीडियो में दिखाया है, ये सब जो है ना राजनपुरी बकरियां दिखा रहा हूँ मैं आपको, इनकी कीमत मंडी में जो है तकरीबन 1.5 लाख रुपए तक है। और ये दो दो तीन तीन बच्चे देने वाली बकरियां हैं। आप 1.5 लाख की एक बकरी लेके आते हैं, 6 महीने उसकी खिदमत करते हैं, वो 2 से 3 बच्चे देती है। और अगर अगले 6 महीने आप उनके 2-3 बच्चों की खिदमत करते हैं तो ये मुनाफा आपका हो जाएगा। बकरी वैसी की वैसी आपके घर रहेगी, आप उसके बच्चों को सेल करते हैं तो वो आपको लाख से 1.5 लाख रुपया दे के जाएंगे। फिर आगे ये देखें, जितनी भी मैंने वीडियो बनाई है ये मंडी की वीडियो है, ये मंडी की वीडियो है। जितनी भी वीडियो मैंने बनाई है ये मैंने अच्छी अच्छी नस्ल की बकरियों की बनाई है। उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के हैं जो बकरियां और बकरे, और हर किस्म की चीज़ यहाँ पे मिलती है। मंडी में जाएं, विज़िट करें, चेक करें, देखें, खूबसूरत चीज़ का इंतख़ाब करें और ख़ूबसूरत चीज़ की खूबसूरती के साथ खिदमत करें। और इस कारोबार को पेशा भी बनाओ और इससे नफ़ा भी हासिल करो और इनकी खिदमत भी करो और सवाब भी है और ये सुन्नत नबवी भी है। आप लोग जितना मोहब्बत और प्यार के साथ बकरियों की खिदमत करेंगे, अल्लाह ताला आप लोगों को उतना ज़्यादा मुनाफा देगा इस चीज़ में। ये देखें, बहुत ही खूबसूरत बकरी मैंने दिखाई है, इसकी कीमत थी 1,20,000 रुपया। और ये बकरियां जितनी भी खड़ी हुई हैं ये खूबसूरत चीज़ें हैं। यही चीज़ें आप लोग ख़रीदें। बेशक एक ख़रीद लें, 2 ख़रीद लें, फिर इनकी नस्ल कुशी कराएँ, इनकी खिदमत करें, घर में पालें। ये एक ऐसी बरकत वाली चीज़ है, अगर आप एक लेके आते हैं तो 6 महीने के बाद, 1 साल के बाद ये 2 से 4 हो जाती है। तो अल्लाह ताला ने इनमें काफ़ी बरकत डाली है। तमाम दोस्तों से जो भी गोट फार्मिंग करना चाहते हैं वो अच्छी अच्छी चीज़ का इंतख़ाब करें। ये देखें, ये 4 पट्ठें थी, इनकी कीमत 65 हज़ार रुपये बता रहा था। 6 महीने के बाद कम अज़ कम यही चीज़ें 1.5 लाख रुपए तक होंगी। इतनी खूबसूरत ये
ये देखें, ये आगे आगे ये 5 थी, इनकी कीमत भी यही बता रहे थे, 50,000 में लगभग ये मिल जानी थी। 2.5 लाख रुपए के आप 5 लेके आएंगे, इनकी खिदमत करें। मैं आपको 100% श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ कि आपको ये चीज़ 1 साल के बाद ट्रिपल मुनाफा देगी, क्योंकि ये खूबसूरत चीज़ें हैं, इनकी पैदावार भी खूबसूरत होगी, इनके बच्चे भी खूबसूरत होंगे। तो कोशिश करें, अच्छी चीज़ का इंतखाब करें अगर आप कारोबार करना चाहते हैं। वैसे मंडियों का आप विज़िट किया करें। मैं खुद भी इस चीज़ में बहुत दिलचस्पी रखता हूँ और तमाम दोस्तों को बताने का मकसद भी यही है कि मोहब्बत के साथ आप लोग लेके आएँ, उनकी खिदमत करें। हाँ, यहाँ पे एक चीज़ आपको और भी बताता चलूँ कि इनकी फार्मिंग के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा एहतियात बरतनी पड़ती है। एक तो इनके फार्मिंग के लिए पुरफ़िज़ा माहौल होना चाहिए, खुला माहौल होना चाहिए, इनकी घूमने फिरने की जगह अच्छी खासी होनी चाहिए। आप कभी भी एक गलती मत करना कि एक छोटे से चौबारा होता है, जिस तरह शहरों में होते हैं लोग, छोटे से चौबारे पे 10 बकरियाँ इकट्ठी खड़ी कर देते हैं, फिर उनमें बीमारी पैदा हो जाती है, वो चारा टाइम पे नहीं देते। इनको हर चीज़ टाइमली आपने देनी है और इनको एक खुला माहौल देना है। जहाँ पे आपके अंदाज़े में कि 20 बकरियाँ आ जाएंगी, वहाँ आप 5 बकरियों का बंदोबस्त करें। तो इनको जितनी अच्छी खुराक देंगे, जितनी अच्छी इनकी खिदमत करेंगे, इनसे आपको उतना अच्छा प्रॉफिट मिलेगा और उतना अच्छा आपका मुस्तकबिल बनेगा और उतना अच्छा आप लोगों का बिज़नेस बनेगा। क्योंकि मैं तो छोटे बचपन से ही इन चीज़ों को जानता हूँ। ये एक खूबसूरत नहायत ही सबसे अच्छा बिज़नेस और कारोबार है। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, हमारी आने वाली तमाम वीडियो को देखा करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, हमारे बेल आइकन को लाजमी दबाया करें, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहें और हम आपको गोट फार्मिंग के हवाले से मज़ीद मालूमात देते रहें, ताकि आपको गोट फार्मिंग करने में आसानी पैदा हो और आप लोग खुश असलूबी के साथ इस कारोबार को शुरू करें। जो दोस्त भी नए नए हैं, अभी अभी कारोबार शुरू करना चाहते हैं, इसमें किसी सोच विचार की ज़रूरत नहीं है। जाओ, ख़रीदो, ले आओ और इनकी खिदमत करो और इनसे मुनाफा ही मुनाफा हासिल करो। ये एक ऐसा बिज़नेस है जिसमें घाटा बिल्कुल भी नहीं है। जो शख्स इनको पाल सकता है, अपने पास रख सकता है, इनकी खिदमत कर सकता है, मैं 100% आप लोगों को कह रहा हूँ, आपने दुनिया के बिज़नेस किए होंगे, बहुत बिज़नेस किए होंगे, मगर ये बिज़नेस आपने जब किया ना, तो आपको सारे बिज़नेस भूल जाएंगे। लोगों को देखा गया है, आप लोग वीडियो देखते रहते हैं, काफ़ी वीडियो आप लोग देखते हैं, काफ़ी फार्मर हैं जो वीडियो बना के भेजते हैं, वो ज़ीरो से हीरो कैसे बने हैं। यही गोट फार्मिंग की है, जिन लोगों ने इनका खिदमत की है, उन्होंने अपने पास बकरियां पाली हैं, वो माशाल्लाह आज देखें उनके पास करोड़ों रुपए के फार्मिंग है। तो तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जो भी इस चीज़ में दिलचस्पी रखते हैं वो जाएं, ख़रीदें और लेके आएँ और ख़िदमत शुरू करें और इंशाअल्लाह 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 मैं आप लोगों को कह रहा हूँ, आप लोग इंशाअल्लाह नफ़े में जाएंगे। कभी भी इस चीज़ में नुकसान और ख़सारा नहीं मिलेगा आप लोगों को, क्योंकि ये सुन्नत नबवी है, बकरियां पालना, उनकी खिदमत करना। और ये अगर आप इस नीयत से लेके आएंगे कि हमने इनसे नफ़ा कमाना है, अल्लाह ताला इसमें बरकत डालेगा और इंशाअल्लाह ज़रूर आप लोगों को नफ़ा मिलेगा। तमाम दोस्तों से अपील है, रिक्वेस्ट है, जो भी कारोबार करना चाहते हैं आज ही जाएं। चाहे आपके पास एक बकरी ख़रीदने के पैसे हैं, 2 बकरी ख़रीदने के पैसे हैं, जितने भी हैं, जाएं, ले आएँ और इनकी खिदमत शुरू करें। इंशाअल्लाह अगले साल आप लोग ही बोलेंगे कि यार वाकई जो आपने हमें मशवरा दिया था बहुत ही कमाल का था और माशाअल्लाह आज हम कारोबारी हैं। 1 साल के अंदर अंदर आप लोग इस चीज़ का रिज़ल्ट देखेंगे। बाकी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को लाजमी दबाएं, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो आपके पास पहुंचती रहें। और गोट फार्मिंग के हवाले से हम आप लोगों को तमाम मालूमात देते रहें और किस तरह की बकरियां लेनी हैं, आपने पालनी है अपने पास, उसके हवाले से भी हम आपको